वेलकम टू आदर्श इंग्लिश क्लासेस। और इस वीडियो में हम लोग एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल सिलेक्शन से जुड़ी प्रिपरेशन की बात करेंगे। तो उड़ती उड़ती अफवाहों को छोड़कर आप लोग अपना सारा कंसंट्रेट सिर्फ और सिर्फ अपनी प्रिपरेशन पे लगाएं। ये वैकेंसी ऑथेंटिक है और खुशी की बात यह है कि इन विद्यालयों को अब CBSE UGC ने गोद ले लिया है और इसकी शुरुआत 2012 से ही हो गई थी, लेकिन करेंट में 2020 में मिजोरम में इसका एग्जाम हो चुका है। ये स्टेट वाइज वैकेंसी है और इसमें सिलेक्शन के काफी चांसेस हैं। तो अब आप लोग मन लगाकर अपने प्रिपरेशन पे लग जाएं, अफवाहों से दूर रहें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो में हम लोग जनरल इंग्लिश एंड सब्जेक्टिव इंग्लिश पेपर 2 बोथ टाइप्स ऑफ इंग्लिश के क्वेश्चन को डील करेंगे। हमने सेपरेट के बजाय अटैच वीडियो बनाया है, तो एक ही वीडियो में दोनों कवर अप हो सके। जनरल इंग्लिश की भी क्वेश्चन इस वीडियो में हम लोग कर लेंगे और सब्जेक्टिव इंग्लिश का भी क्वेश्चन हम लोग इसी वीडियो में डील करेंगे। इसलिए एक ही साथ एक ही वीडियो में हम लोग दोनों चीज़ों को कवर करते हुए चलेंगे। सो लेट्स वेरी वेरी क्विकली गेट स्टार्टेड विथ सम इम्पॉर्टेंट MCQs एंड लेट्स ट्राई टू मास्टर ऑल ऑफ देम। ओके, विदाउट टेकिंग अ वेरी वेरी टाइम, लेट्स स्टार्टेड। आवर फर्स्ट क्वेश्चन इज The comedy of humors was based on the ancient physiological theory of the four humors. Which were? Comedy of humor है, ये physiological theory पर based है। तो वो four humors कौन से? So you have two four options here. What is the right answer of this question? So here our right answer will be option C. Option C will be our right answer. The comedy of humors is a genre of dramatic comedy that focuses on the character of range of characters, each of whom humors and it is dominated their personality and desire and conduct. So here our right answer will be option C. Move on to the next question. Our next question is, who is generally known as translator of Homer? So there are four options here. You have to choose right answer. What is the right answer for this question? Guys, these all questions are really very very scoring questions. You always keep on your mind. Here our right answer will be option C, George Chapman. And George Chapman, he was an English dramatist, translator, and Chapman is best remembered for his translator of humors just like Iliad and Odyssey. So here our right answer will be option C. Move on to the next question. Our next question is, who advocated symptomatic reading of text? So there are four options here. इन चारों में से आपको सही आंसर करने हैं। So here our right answer will be option B. Louis Althusser. And what is the full name of his? So his full name is Louis Pierre Althusser, and he was a French Marxist philosopher, and he was born in Algeria. So here option B will be our right answer. Move on to the next. Okay, our next question is, science is the leading international generally. Guys, इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं। So here Journal of Women in Culture and Society. Move on to the next question. Next question is, intervention is the general related to. So it is related to Journal of Postcolonial Studies. Move on to the next question. Our next question is, which novel begins with this line? It was a bright cold day in April and the clocks were striking 13. So four options here. You have to choose one of them. ये लाइनें इनमें से कौन सी नॉवेल की है? सो हियर आवर राइट आंसर विल बी ऑप्शन ए, जॉर्ज ऑरवेल। एंड आई वांट टू से समथिंग अबाउट जॉर्ज ऑरवेल। जॉर्ज ऑरवेल प्रोड्यूस्ड लिटरेरी क्रिटिसिज्म एंड पोइट्री फिक्शन एंड पॉलेमिकल जर्नलिज्म एंड ही इज बेस्ट नोन फॉर द एल्गोरिकल नॉवेल। एंड विच टाइप ऑफ नॉवेल? एल्गोरिकल नॉवेल। ही रोट एनिमल्स फार्म इन 1945 एंड द डिस्टोपियन नॉवेल 1984। जॉर्ज ऑरवेल राइटर का पेन नाम है और ये अपने ही नाम से इन्होंने एक नॉवेल पब्लिश की है, जॉर्ज ऑरवेल 1984। मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑल अबाउट एच हैटर, अ 1948 नॉवेल क्रॉनिकलिंग द एडवेंचर्स ऑफ एन एंग्लो मैन इन सर्च ऑफ विजडम एंड इनलाइटनमेंट वाज रिटन बाय।
इट इज अ नॉवेल ऑल अबाउट एच हैटर, ये एक नॉवेल का नाम है। तो किनके द्वारा ये नॉवेल लिखा गया है? सो हियर आवर राइट आंसर विल बी ऑप्शन सी, जी वी दशानी के द्वारा ये नॉवेल लिखा गया है। जी वी दशानी क्रॉनिकलिंग द एडवेंचर्स ऑफ एन एंग्लो मैलन मैन इन सर्च ऑफ विजडम एंड इनलाइटनमेंट एज फार बैक इन 1951। सो ऑप्शन सी जी वी दशानी बिकम द राइट आंसर हियर। मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज हु इज द फाउंडर ऑफ न्यू हिस्टोरिसिज्म, अ सेट ऑफ क्रिटिकल प्रैक्टिसेस दैट ही ऑफन रेफर्स टू एज कल्चरल पोएटिक्स। सो हु इज द फाउंडर ऑफ न्यू हिस्टोरिसिज्म, नाम यहाँ पे आपको बताना है और इनके कोई ऑप्शन नहीं है गाइस, आपको खुद से इनका नाम बताना है, कमेंट बॉक्स में लिखना है। नेम ऑफ दिस फाउंडर इज स्टेफन ग्रीन ब्लांट। स्टेफन ग्रीन ब्लांट बिकम द राइट आंसर हियर। स्टेफन जे ग्रीन ब्लांट इज एन अमेरिकन शेक्सपियरियन लिटरेरी हिस्टोरियन एंड ऑथर। ही वॉज सर्व्ड एज द जॉन केगन यूनिवर्सिटी प्रोफेसर ऑफ द ह्यूमेनिस्ट टीम एज हार्वर्ड यूनिवर्सिटी सिंस 2000। आर नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑरहन पामुक इज नॉवेलिस्ट फ्रॉम। ऑरहन पामुक किस जगह से रिलेटेड हैं? सो फोर ऑप्शंस हियर, यू हैव टू चूज योर आंसर नाउ। ऑप्शन सी चकी, चकी इज आवर राइट आंसर। एंड ऑरहन पामुक टर्किश नॉवेलिस्ट बेस्ट नोन फॉर वर्क्स दैट पीपल टर्किश आइडेंटिटी द हिस्ट्री। ही वॉज अवार्डेड द नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर। ये टर्की के थे और इनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। मूव ऑन टू द नेक्स्ट। सो आर नेक्स्ट क्वेश्चन इज इन विच वर्क्स डज स्पेंसर डिस्क्राइब चौसर एज द वेल ऑफ इंग्लिश अनडिफाइल्ड। कौन से वर्क में स्पेंसर ने चौसर को द वेल ऑफ इंग्लिश अनडिफाइल्ड कंसिडर किया है? यू हैव फोर ऑप्शंस हियर, व्हाट इज द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन? एंड गाइस ऑलवेज कीप ऑन योर माइंड दिस क्वेश्चंस, दिस ऑल क्वेश्चंस आर रियली वेरी वेरी स्कोरिंग क्वेश्चंस। ये सारे क्वेश्चन ऑथेंटिक हैं और मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर्स सच एज DSSSB, NVS, KVS एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर्स को मैंने कलेक्ट करके आप लोगों के लिए ये सब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाई हूँ। सो हियर आवर राइट आंसर विल बी ऑप्शन बी द फेरी क्वीन। द फेरी क्वीन इज एन इंग्लिश एपिक पोएम बाई एडमंड स्पेंसर एंड इट इज फर्स्ट पब्लिश इन 1519 एंड द रीपब्लिश्ड इन 1596। सो हियर ऑप्शन बी बिकम द राइट आंसर। मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। नाउ इट इज टाइम टू ग्रामर। अब ग्रामर के क्वेश्चंस को हम लोग डील करेंगे। सो आज आप लोगों के लिए मैं वोकैब्स लेकर आई हूँ, चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को बताना है राइट आंसर क्या होगा। अ फीलिंग ऑफ इंटेंस लॉन्गिंग फॉर समथिंग, किसी चीज के लिए तीव्र इच्छा रखना क्या कहलाता है? सो हियर ऑप्शन ए विल बी आवर राइट आंसर, ऑप्शन ए। और इसको यर्निंग भी कहते हैं और इसको हैंकरिंग करना भी कहते हैं, तीव्र इच्छा रखना, यर्निंग और हैंकरिंग। ओके मूव ऑन टू द नेक्स्ट। नेक्स्ट वन इज ए यंग पर्सन विथ एक्सेप्शनल क्वालिटीज और एबिलिटीज। एक ऐसा आदमी जिसके पास असाधारण क्वालिटियाँ और योग्यताएं हों, क्या कहेंगे उनको? चार ऑप्शन है आपके पास, इन चार में से आप सही आंसर चूज करेंगे और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। सो हियर आवर राइट आंसर विल बी ऑप्शन ए, प्रोडिजी। और एक्सेप्शनल क्वालिटीज बता रहा है तो हम लोग एक्स्ट्रा टैलेंटेड भी कह सकते हैं, एक्स्ट्रा टैलेंटेड। ओके मूव ऑन टू द नेक्स्ट। अ बोस्टफुल फेलो, बोस्टफुल फेलो कौन हो सकता है? बोस्टफुल फेलो कौन हो सकता है? यहाँ पे हमारा सी राइट आंसर हो जाएगा, ब्रेगा। और ब्रेगा बोस्टफुल मीन्स होता है गाइस डिंगे हाँकना। सो सेंटेंस हम ऐसा बना सकते हैं आई एम नॉट ब्रैगिंग, मैं डिंगे नहीं हाँकता। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। वेयरिंग नो नेम, जिनका कोई नाम ना हो क्या कहेंगे उसको? हियर आवर राइट आंसर विल बी ऑप्शन बी, एनोनिमस। एनोनिमस कहेंगे उसको जिसका कोई नाम ना हो, या फिर कहेंगे विदाउट नेम, विदाउट नेम। जिसका कोई नाम नहीं है उसको विदाउट नेम ही तो कहेंगे। मूव ऑन टू द नेक्स्ट। कुछ सवाल देखिए आपके कलेक्टिव नाउन से भी हैं। अ हर्ड ऑफ, फोर ऑप्शंस हैं, शीप्स कैटल बर्ड्स एंड बीस। तो हर्ड यहाँ किसके साथ यूज होता है? अ हर्ड ऑफ ऑप्शन बी विल बी आवर राइट आंसर,
कैटल, अ हर्ड ऑफ कैटल। और याद रखेंगे कैटल ऑलवेज प्लूरल है, इसमें एस या एस कभी ना लगाएं। नेक्स्ट है अ फ्लॉक ऑफ, ये भी कलेक्टिव नाउन से रिलेटेड है। सो हियर ऑप्शन बी, शिप्स के लिए फ्लॉक ऑफ यूज करते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है रविंद्रनाथ टैगोर वॉज अ मैन ऑफ लेटर्स और मैन ऑफ लेटर, कौन सा राइट होगा हमारा? तो गाइस यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए मैन ऑफ लेटर्स हो जाएगा, क्योंकि मैन ऑफ लेटर्स का मतलब होता है अस्कॉलर, अस्कॉलर विद्वान, है ना? तो रविंद्रनाथ टैगोर कौन थे? बहुत बड़े विद्वान थे। वहाँ पे लेटर मत लगा दीजिएगा, वहाँ पे लेटर्स होगा। मूव ऑन टू द नेक्स्ट। नेक्स्ट वन इज ही इज, तो क्या होगा यहाँ? मैन ऑफ वर्ड्स और मैन ऑफ वर्ड्स, तो गाइस यहाँ पे मैन ऑफ वर्ड होगा, ये गलत है। मूव ऑन टू द नेक्स्ट। आर नेक्स्ट क्वेश्चन इज आई लाइक द डैश ऑफ द विलियम वर्ड्सवर्थ, सो आई लाइक द डैश क्या होगा? पोइट्री होगा या फिर पोइट्रीज होगा? गाइस ऑलवेज पोइट्री होगा, क्योंकि पोइट्रीज नहीं होता है, पोइट्री ऑलरेडी प्लूरल फॉर्म में है। सो हियर पोइट्री इज आवर राइट आंसर। मूव ऑन टू द नेक्स्ट। और आज मैं ग्रामर के 10 क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आई हूँ। 10th एंड लास्ट क्वेश्चन इज ही गेव मी मेनी एडवाइजेस और मच एडवाइस। सो गाइस ऑलवेज कीप ऑन योर माइंड, एडवाइस प्लूरल होता है, ये अनकाउंटेबल नाउन है। सो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा मच एडवाइस, एडवाइसेस नहीं होगा, मच एडवाइस हमारा राइट आंसर होगा। और अब टाइम है होमवर्क क्वेश्चन का। मैं आप लोगों के लिए यहाँ 3 क्वेश्चंस लेकर आई हूँ और आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे लिखने हैं। गाइस होमवर्क क्वेश्चंस को ज़रूर डील करें, क्योंकि ये क्वेश्चंस बहुत ही रिलेवेंट है, और अगर आप इसको डील करते हैं तो आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में आएंगी, क्योंकि आप सर्च करोगे, देखोगे, खोजोगे, और जब आप इतना करोगे तो ऑब्वियस ये बात है कि आपको बहुत ज़्यादा समझ में आएगी। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।